Assembly programming through Arduino upar thiba spoken tutorial ko swagat. Ehi tutorial ame nimna bisayare sikhiba. Arduino board re ek 7 segment display interface kariba. 7 segment display re gote digit pradarshita kariba pai ek assembly program likhiba. 7447 IC byabahar kari 7 segment display re gote digit pradarshita kariba. ଏହି ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲକୁ ଅନୁସରଣ କରିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ଓ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଉପରେ ମୌଳିକ ଜ୍ଞାନ ଥିବା ଉଚିତ ନିମ୍ନ ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଏହି ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲର ଆଡିସନାଲ୍ ରିଡିଂ ମେଟେରିଆଲ୍ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆର୍ଡିନୋ ଆସେମ୍ବ୍ଲି କୋଡ୍ ରେଫରେନ୍ସ ଓ ଆର୍ଡିନୋ 8Mega328 ପିନ୍ ମ୍ୟାପିଂ ଏହି ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲ ରେକର୍ଡ କରିବାକୁ ମୁଁ ବ୍ୟବହାର କରୁଛି ଆର୍ଡିନୋ ୟୁନୋ ବୋର୍ଡ ଏବଂ Ubuntu Linux Operating System Version 14.04 आमको किछी External Device मध्य दरकार हेबो, जेपरी Breadboard, Arduino Uno Board, Common Anode 7 Segment Display, 220 Ohm Register, Decoder 7447 IC, ओ, Jumper Wires. एही प्रयोगरे आमे Common Anode 7 Segment Display ବ୍ୟବହାର କରିବା 7 Segment Display ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଦୟାକରି ଶୃଙ୍ଖଳାର Basic Level Tutorial ଦେଖନ୍ତୁ ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ଆମେ Connection Circuit ଦେଖିବା Seven Segment Displayର Dot Pin Arduinoର Pin 13 ସହ କନେକ୍ଟ ହୋଇଛି କମ୍ ପିନ୍ସରୁ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ 220 ଓମ୍ ରେଜିଷ୍ଟର ମାଧ୍ୟମରେ +5V ସହ ଲାଗିଛି ଆର୍ଡିନୋ ଓ ମାଇକ୍ରୋକଣ୍ଟ୍ରୋଲର ପାଇଁ ପିନ୍ ମ୍ୟାପିଂ ଦେଖନ୍ତୁ ଏହା ହେଉଛି କନେକ୍ସନର ଲାଇଭ୍ ସେଟଅପ୍ ଏବେ ଆମେ 7 ସେଗମେଣ୍ଟ ଡିସପ୍ଲେରେ ଡଟ୍ ଏଲ୍ଇଡିକୁ ଅନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଲେଖିବା ଆମକୁ ଆସେମ୍ବ୍ଲର AVRA ଓ AVRDUDE କୁ ଇନଷ୍ଟଲ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ AVRA ହେଉଛି ଏକ ଆସେମ୍ବ୍ଲର ଯାହା ଏକ ହେକ୍ସ ଫାଇଲ୍ ଜେନେରେଟ୍ କରିଥାଏ ଆର୍ଡିନୋ ବୋର୍ଡରେ ଯେକୌଣସି ହେକ୍ସ ଫାଇଲ୍ ଅପଲୋଡ୍ କରିବା ପାଇଁ AVRADUDE ବ୍ୟବହୃତ ହୋଇଥାଏ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ଅଲ୍ଟ ଓ ଟି କି ଦାବି ଟର୍ମିନାଲ୍ ଖୋଲନ୍ତୁ AVRA ଓ AVRDUDE ଇନଷ୍ଟଲ କରିବା ପାଇଁ ଟାଇପ୍ କରନ୍ତୁ ସୁଡୋ ସ୍ପେସ୍ ଆପ୍ଟ ହାଇଫେନ୍ ଗେଟ୍ ସ୍ପେସ୍ ଇନଷ୍ଟଲ୍ ସ୍ପେସ୍ AVRA ସ୍ପେସ୍ AVRDUDE କୁହାଗଲେ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ୍ ପାସୱାର୍ଡ ଦିଅନ୍ତୁ ଏବଂ ଏଣ୍ଟର ଦାବନ୍ତୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଗଲା କନଫିଗରେସନ୍ ସୁନିଶ୍ଚିତ କରିବା ପାଇଁ ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ବି କୁହାଯିବ ୱାଇ ଦାବନ୍ତୁ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ସ୍ପିଡ୍ ଉପରେ ଭିତ୍ତି କରି ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେବାକୁ କିଛି ସମୟ ନେବ ଇନଷ୍ଟଲେସନ୍ ସଫଳତାପୂର୍ବକ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଗଲା ସ୍କ୍ରିନ୍କୁ ଖାଲି କରିଦିଅନ୍ତୁ ଏବେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସହ ଆର୍ଡିନୋ ବୋର୍ଡକୁ କନେକ୍ଟ କରନ୍ତୁ ଆର୍ଡିନୋର ପୋର୍ଟ ନମ୍ବର ଦେଖିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଟାଇପ୍ କରିବି ଏଲ୍ଏସ୍ ସ୍ପେସ୍ /dev/tytacm*dev/tytacm0 ଭାବରେ ଆଉଟପୁଟ୍ ଦେଖାଦେଲା ଏଠାରେ tytacm0 ହେଉଛି ଆର୍ଡିନୋର ପୋର୍ଟ ନମ୍ବର ଆପଣଙ୍କୁ ଭିନ୍ନ ପୋର୍ଟ ନମ୍ବର ମିଳିପାରେ ତାହାକୁ ଲେଖି ରଖନ୍ତୁ m328pdef.inc ଫାଇଲ୍କୁ ଏହି ଟ୍ୟୁଟୋରିଆଲର କୋଡ୍ ଫାଇଲ୍ସ ଲିଙ୍କ୍ରୁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ ସୋର୍ସ କୋଡ୍ର ପ୍ରଥମ ଲାଇନ୍ରେ ଆମକୁ ଏହି ଲାଇବ୍ରେରୀ ଫାଇଲ୍କୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଏହା ମାଧ୍ୟମରେ ୟୁଜର୍ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ସ ଲେଖିବା ସମୟରେ ରେଜିଷ୍ଟର ଓ ବିଟ୍ ନେମ୍ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବେ ଗୋଟିଏ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଲେଖି ମାଇକ୍ରୋକଣ୍ଟ୍ରୋଲରରେ ଅପଲୋଡ୍ କରନ୍ତୁ ଯେକୌଣସି ଟେକ୍ସଟ ଏଡିଟର୍ ଖୋଲି ନିମ୍ନଲିଖିତ ଟାଇପ୍ କରନ୍ତୁ ସେମିକୋଲନ୍ କମେଣ୍ଟ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟକୁ ବୁଝାଇଥାଏ ଏହିସବୁ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଆସେମ୍ବ୍ଲର ଦ୍ୱାରା ଅଣଦେଖା କରାଯାଇଥାଏ ଏବଂ ନିଷ୍ପାଦିତ ହୁଏ ନାହିଁ ଏହି ଲାଇନ୍ m328pdef.incକୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଆସେମ୍ବ୍ଲରକୁ କହିଥାଏ ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ଏହି ଫାଇଲ୍କୁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିସାରିଛେ ଏବଂ ମୋ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ଏହା ହେଉଛି ପାଥ୍ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ ଯେ ଆମକୁ ସମଗ୍ର ଫାଇଲ୍ ପାଥ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ ଏଲ୍ଡିଆଇର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଲୋଡ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ଏହା ପିନ୍
PB5 को आउटपुट भाबे सेट करि थाए जहा हेउची डिजिटल पिन 13 एहा गुटिए काम करथुबा रजिस्टर R16 नै सेथिरे गुटिए बाइनरी नंबर लोड करबे पई असेंबलर को कहि थाए एही लाइन रजिस्टर R16 रो विषयवस्तु को कॉपी करी DDRB रजिस्टर रे रखिबा पई कंपाइलर को कहि थाए एहा 5 वोल्ट्स रे सेट करा जायथिबा पिन PB5 जहा हेउची डिजिटल पिन 13 कु छाड़ी अन्य समस्त पिन्स को 0 वोल्ट्स रे सेट करिथाए एही लाइन आम स्टोरेज रजिस्टर R17 रु सही बाइनरी नंबर को कॉपी करी पोर्ट बी को नहीं थाए रिलेटिव जंप स्टेटमेंट एक इनफिनिट लूप रे प्रोग्राम को निष्पादित करिथाए एलईडी को ऑन रखिथिबा पई प्रोग्राम चालुथिबा दरकार home/spoken/assembly फोल्डर रे .-led.asm फाइल को कोड भाबरे सेव करंतु एही ट्यूटोरियल कोड फाइल्स लिंक रे मध्य एही कोड उपलब्ध अछि आपण एहा को डाउनलोड करी व्यवहार करि परिबे टर्मिनल को जानतु .-led.asm फाइल सेव करा जायतिबा फोल्डर को जानतु टाइप करंतु avra स्पेस .-led.asm ओ एंटर दबंतु एहा कोड को असेंबल करिबो एवं एक .-led.hex फाइल तयारी करिबो एही फोल्डर रे जेनेरेट होइतबा .-led.hex फाइल को आसंतु देखिबा एहा परे आमुकु आर्डिनो रे कोड को अपलोड करबाकु पडिबो टर्मिनल को फरि जानतु एथि पय टाइप करंतु avrdude स्पेस -p स्पेस @mega328p स्पेस -c स्पेस arduino स्पेस -b स्पेस 115200 स्पेस -P स्पेस /dev/tyacm0 स्पेस -u स्पेस /w:/led.hex एठारे tty ACM0 हेउची आर्डिनो रो पोर्ट नंबर .-led.hex हेउची जेनेरेट होइथिबा फाइल एंटर दबंतु देखंतु 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे थिबा .led जळुची ट्यूटोरियल को पॉज करी निम्न असाइनमेंट करंतु .led को बंद करबा पई सही कोड को संशोधन करंतु एहा पर आमे 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे डिजिट 2 को प्रदर्शित करिबा 2 को देखाइबा पई ए बी डी ई जी सेगमेंट हाई एवं अन्य एलईडी गुडी को लो रहिबा उचित 7 सेगमेंट डिस्प्ले रो पिन ए बी सी डी ई एफ ओ जी को आर्डिनो रो 2 3 4 5 6 7 ओ 8 पिन गुडी को सह कनेक्ट करंतु दुईटि कॉमन पिन्स रेजिस्टर्स माध्यमरे पॉजिटिव 5 वोल्ट सह लागिछि एबे आसंतु आमे लाइव कनेक्शन सेटअप देखिबा एही प्रोग्राम पै सोर्स कोड देखंतु जे कोनसे टेक्स्ट एडिटर खोली निम्नलिखित टाइप करंतु जेपरि पूर्वरु देखि सारिछे आमको आउटपुट भाबे प्रथमे पिन्स को कॉन्फिगर करबाकु हेबो तापरे हमर आवश्यकता अनुसारे ताहाकु हाई किंबा लो करबा एही दुईटि लाइन आउटपुट भाबे पोर्ट डी रे बिट्स 2 को 7 करिथाय एही दुईटि लाइन आउटपुट भाबे पोर्ट बी रे बिट 0 करिथाय एही सब बिट्स आर्डिनो रे थिबा डिजिटल पिन्स 2 रु 8 अनुरूप हटे एठारे आमे देखाइबा को चाहुथिबा जे कोनोसी संख्या अनुरूप पिन्स को हाई किंबा लो करुछे आम क्षेत्र रे एहा हेउची डिजिट 2 एठारे आमे आर्डिनो रो डिजिटल पिन्स 2 रु 8 रे 01 00 100 लेखुछे एहा सी ओ जी व्यतीत SSD रो समस्त सेगमेंट गुडी को लो करिबो एहा को 2.asm फाइल भाबे सेव करंतु टर्मिनल को फेरी जानतु स्क्रीन को खाली कर दियंतु टाइप करंतु avra स्पेस 2.asm ओ एंटर दबंतु अपलोड करिबा पई पूर्ववर्ती कमांड पाइबाकु अप एरो दबंतु एबे देखा जायतबा अनुसारे फाइल नाम बदलाई एंटर दबंतु देखंतु 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे थिबा डिजिट 2 जळुची
ट्यूटोरियल को पॉज करी निम्न असाइनमेंट करंतु 0 रो 9 पर्यंत जे कोनोसे डिजिट प्रदर्शित करबा पई उपरोक्त कोड को संशोधन करंतु 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे संख्या 5 को देखाइबा पई आमे एक डिकोडर व्यवहार करबा आमे 7447 आईसी व्यवहार करूछे डिकोडर रा ए कॉम्प्लीमेंट रु एफ कॉम्प्लीमेंट 7 सेगमेंट डिस्प्ले रो ए रु एफ पिन सह कनेक्ट होईछि डिकोडर रा VCC ओ ग्राउंड पिन्स आर्डिनो रो पॉजिटिव 5 वोल्ट्स ओ ग्राउंड पिन्स सह कनेक्ट होईछि डिकोडर रो ए बी सी डी पिन्स को आर्डिनो रो 2 3 4 5 पिन्स सह कनेक्ट करंतु ध्यान देंतु एही डिकोडर केवल कॉमन एनोड 7 सेगमेंट डिस्प्ले अनुकूल अटे एबे आसंतु आमे लाइव कनेक्शन सेटअप देखिबा डिकोडर रो इनपुट पिन्स हेउची ए बी सी ओ डी ए हेउची लोएस्ट सिग्निफिकेंट बिट एवं डी हेउची मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट उदाहरण स्वरूप जेतेबेले ए बी सी ओ डी इनपुट्स एठारे देखा देबो डिस्प्ले रे संख्या 5 देखा देबो एही प्रोग्राम पई सोर्स कोड देखंतु जे कोनसे टेक्स्ट एडिटर खोली निम्नलिखित टाइप करंतु प्रथम दुईटी लाइन आउटपुट भाबे पोर्ट डी रे बिट्स 2 को 5 करथाय एहार अर्थ हेउछि आर्डिनो रे आमे आउटपुट पिन्स भाबे डिजिटल पिन्स 2 को 5 करूछे आर्डिनो रे 2 रु 5 पिन्स डिकोडर रो ए बी सी डी पिन्स सह कनेक्ट होईछि परवर्ती दुईटी लाइन्स डिकोडर इनपुट्स को 0101 रो इनपुट देउछि तापरे एहा 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे 5 भाबे डिकोडेड हेबो एहाकु decoder.asm फाइल भाबे सेव करंतु टर्मिनल को फेरि जांतु टाइप करंतु avra space decoder.asm ओ एंटर दबंतु अपलोड करबा पई पूर्ववर्ती कमांड पाइबाकु अप एरो दबंतु एबे देखा जायतबे अनुसारे फाइल नाम बदलाई एंटर दबंतु देखंतु 7 सेगमेंट रे थिबा डिजिट 5 जळुछि एथि सहित आमे एही ट्यूटोरियल रो समाप्ति को आसिले संक्षिप्त रे एही ट्यूटोरियल रे आमे निम्न विषय रे सिखिले आर्डिनो बोर्ड रे एक 7 सेगमेंट डिस्प्ले इंटरफेस करिबा 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे गुटे डिजिट प्रदर्शित कराइबा पई एक असेंबली प्रोग्राम लेखिबा एवं 7447 आईसी व्यवहार करी 7 सेगमेंट डिस्प्ले रे गुटे डिजिट प्रदर्शित कराइबा निम्न लिंक रे थिबा वीडियो स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट को सारांशित करिथाए दयाकरि एहाकु डाउनलोड करि देखंतु स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट टीम स्पोकन ट्यूटोरियल्स व्यवहार करि कर्मशाला मान चलांति एवं प्रमाणपत्र दियंति अधिक विवरणी पई दयाकरि आमकु लेखंतु दयाकरि एही फोरम रे निजर समयबद्ध प्रश्न पोस्ट करंतु स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट भारत सरकारक मानव संबल विकास मंत्रालयर एनएमईएसटी द्वारा अनुदान प्राप्त एही मिशन उपर अधिक विवरणी निम्न लिंक रे उपलब्ध आईआईटी बॉम्बे तरफरु मु प्रदीप चंद्र महापात्र आपणको ठारु विदाय नेउछि आम सहित जड़ित होइथिबारु धन्यवाद।